तो गाइस स्टार्ट करते हैं। कफ इज़ बेसिकली एन एसेंशियल प्रोटेक्टिव फंक्शन फॉर ह्यूमन एयरवेज एंड लंग्स। बेसिकली इट्स अ मैकेनिज़्म जिसके थ्रू हमारे लंग्स या हमारे जो रेस्पिरेटरी पाथवे है वो अपने आप को क्लियर करता है। अब अगर ये ना हो तो हमारे साथ क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। सबसे पहले तो एयरवे सिक्रीशंस लंग्स के अंदर ही रह जाएंगी। सेकंड, जो एस्पिरेटेड मटेरियल होगा इट कैन प्रीडिस्पोज टू इन्फेक्शन। देन एटेलेक्टेसिस हो सकता है, मतलब कोलैप्सिंग ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। फोर्थ इज द रेस्पिरेटरी कॉम्प्रोमाइज, हमारी एफिशिएंसी कम हो जाएगी लंग्स की। बट अगर कफ एक्सेस में हो जाए तो उसकी वजह से भी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे वॉमिटिंग हो सकती है। आप जानते हैं कि एक फोर्सफुल मैकेनिज़्म है। उसके अलावा एक्सेसिव कफिंग की वजह से सिंकोप हो सकता है, बेहोशी जिसको कहते हैं। मस्कुलर पेन हो सकता है क्योंकि हमारी जो पेक्टोरल मसल्स हैं उसके अंदर एक्सेसिव लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो जाएगा ड्यू टू एक्सेसिव एक्टिविटी, और उसके अलावा यहाँ पेन हो सकता है। रिब्स के अंदर फ्रैक्चर हो सकता है अगेन प्रेशर की वजह से, और लोअर बैक पेन हो सकता है अगेन प्रेशर की वजह से। एब्डोमिनल और इंग्वाइनल हर्निया भी हो सकते हैं जो कि एक्स्ट्रा थोरेसिक प्रॉब्लम्स हैं। यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस हो सकता है, और इसकी वजह से आपके सोशल इंटरेक्शंस पे बहुत बुरा इफेक्ट पड़ सकता है। ठीक है, आइए अब बात करते हैं कफ मैकेनिज्म की। सबसे पहले तो हमारे पास सेंसरी नर्व एंडिंग्स होती हैं जो कि प्राइमरली रैपिडली अडेप्टिंग रिसेप्टर्स होते हैं और सी फाइबर्स होते हैं, और ये दोनों ही केमिकल या फिर मैकेनिकल स्टिमुलस से ट्रिगर हो सकते हैं। केमिकल एग्जांपल कैप्सिसिन, या फिर मैकेनिकल में आ सकता है एनी टाइप ऑफ पॉल्यूटेंट, डस्ट, चॉक, एनीथिंग। देन उसके बाद हमारे पास कुछ चैनल्स होते हैं जिनका नाम है TRPV1, दैट इज़ ट्रांजिएंट रिसेप्टर पोटेंशियल वेनिलॉइड चैनल्स, जो कि रैपिडली अडेप्टिंग रिसेप्टर्स पे और सी फाइबर्स पे देखने को मिलते हैं। नाउ सेंसरी सिग्नल्स ट्रांसमिट होते हैं वाया वेगस एंड सुपीरियर लैरिंजियल नर्व टूवर्ड्स द ब्रेन स्टेम। यहाँ पर कफ सेंटर प्रेजेंट होता है विच इज़ ऑल्सो नोन एज न्यूक्लियस ट्रैक्टस सोलिटेरियस, ये इसका नाम है। उसके अलावा यहाँ पर वोकल कॉर्ड्स के अंदर एडक्शन होता है जिसकी वजह से अपर एयरवे ऑक्लूजन होता है विच इज़ ट्रांजिएंट फिनोमिना। उसके अलावा एक्सपिरेटरी मसल्स जो होती हैं उनका कंट्रैक्शन होता है। कंट्रैक्शन की वजह से इंट्राथोरेसिक प्रेशर क्रिएट हो जाता है विच इज़ वेरी हाई, 300 mm ऑफ Hg अप्रॉक्सीमेटली प्रेशर होता है। उसके अलावा ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स कंट्रैक्ट करती हैं टुगेदर विद डायनेमिक कंप्रेशन ऑफ एयरवेज। उसकी वजह से वेलोसिटी ऑफ एक्सेलेशन बढ़ जाती है। अब ये बताया जाता है कि काइनेटिक एनर्जी विच इज़ अवेलेबल टू डिसलॉज द म्यूकस, जो म्यूकस निकालने के लिए काइनेटिक एनर्जी रिक्वायर्ड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टू द स्क्वायर ऑफ द वेलोसिटी ऑफ एक्सपिरेटरी एयर फ्लो। अब बात करते हैं हम टाइप्स ऑफ कफ। तो हमारे पास दो टाइप के कफ होते हैं, एक प्रॉपर और एक इम्प्रॉपर। इम्प्रॉपर को हम इम्पेयर्ड कफ भी कहते हैं। इट्स अ टाइप ऑफ कफ विच इज़ वीक और इनइफेक्टिव दैट कॉम्प्रोमाइजेज द एबिलिटी टू क्लियर लंग्स। वो कम होता है जिसकी वजह से लंग्स पूरी तरह से क्लियर नहीं हो पाते। अब इसकी कुछ कॉजेज़ होते हैं, लाइक रेस्पिरेटरी मसल की स्ट्रेंथ कम हो जाए, डेफिनेटली जो एक वन ऑफ द मोस्ट प्रायर रीजंस है। उसके अलावा चेस्ट वॉल या फिर एब्डोमिनल पेन हो, अगेन यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ होगा। चेस्ट वॉल की डिफॉर्मिटी हो जाए एज इन काइफोस्कोलियोसिस, इम्पेयर्ड ग्लॉटिक क्लोजर हो जाए, ट्रैकियोब्रोंकोमलेशिया हो जाए विच इज़ द वीकनिंग ऑफ द रेस्पिरेटरी पाथवे, एबनॉर्मल एयरवे सिक्रेशंस हो जाएं, या फिर सेंट्रल रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो जाए, एज इन केस जब एनेस्थीसिया दिया जाता है या किसी को सेडेटिव्स देते हैं या फिर कोई पर्सन कोमा में हो तो उसकी वजह से भी इम्पेयर्ड कफ होता है, या फिर वो पूरी तरह से एब्सेंट भी हो सकता है। नाउ द नेक्स्ट वन इज़ द सिम्टोमेटिक कफ। अब जो यहाँ पे कफ होता है वो किसी और रेस्पिरेटरी सिम्टम की वजह से होता है जो कि डायग्नोसिस की तरफ इशारा करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल वो कफ जो अकम्पनीड होता है बाय वीजिंग, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ,
chest tightness after exposure to some cat or other sources, it may point towards asthma. तो गाइस अब हम बात करते हैं एक्यूट कफ की, विच इज़ लेस देन 3 weeks ऑफ कफ. आमतौर पे इसके रीजंस जो होते हैं वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर किसी नॉक्शियस केमिकल या फिर स्मोक का एस्पिरेशन हो सकता है. देन द सेकेंड वन इज़ सब एक्यूट कफ, जिसकी ड्यूरेशन 3 to 8 weeks की होती है. इट्स अ कॉमन रेजिड्यूम ऑफ द ट्रैक्योब्रोंकाइटिस, जैसा कि हमें पर्ट्यूसिस या फिर पोस्ट वायरल ट्यूसिस सिंड्रोम में देखने को मिलता है. उसके अलावा क्रॉनिक कफ, जिसकी ड्यूरेशन 8 हफ्ते से ज़्यादा होती है. अब यहाँ पर हमें कार्डियोपल्मोनरी डिजीज़, इन्फ्लेमेशन, इन्फेक्शन या फिर कोई कैंसरस चेंज देखने को मिल सकता है, एज इन न्यूप्लास्टिक केसेस. एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जब हम इनिशियल असेसमेंट कर लेते हैं, चेस्ट एग्जामिनेशन और रेडियोग्राफी, CXR सब कुछ कर लेते हैं, उसके अंदर नॉर्मली हमें देखने को मिलता है, अगर वो रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं तो वो एज़मा इंड्यूस कफ हो सकता है, गैस्ट्रोईसोफेजियल रिफ्लक्स इंड्यूस कफ हो सकता है, या फिर उसके अंदर नेज़ोफेरेंजियल ड्रेनेज हो सकती है, या फिर कुछ मेडिकेशंस का साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है, जो कि इंडिकेट करता है कि अब ये क्रॉनिक कफ बन चुका है. तो हम उस आइडेंटिफाइबल कॉज को रिमूव कर देते हैं, तो हमें कफ के अंदर रिलीफ देखने को मिलता है. रिसेंट ईयर्स में देखा गया है कि एक नया सिंड्रोम इमर्ज हुआ है, विच इज़ नोन एज कफ हाइपर सेंसिटिविटी सिंड्रोम, जो हमें ये बताता है कि हमारे बॉडी के अंदर कुछ सेंसिटिव नर्व एंडिंग्स होती हैं जो कि अपस्ट्रीम्ड या फिर ट्रिगर हो सकती हैं वाइल टॉकिंग, लाफिंग और एक्सर्शन. उसके अलावा एस इनहिबिटर्स भी इंड्यूस करते हैं कफ को इन 5 to 30% ऑफ ऑल केसेस. जैसे कि हमें पता है कि जो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम है वो मेटाबोलाइज कर देता है ब्रेडिकाइनिन को, टैकिकाइनिन को एंड सब्सटेंस पी को. ये सब इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स होते हैं. बट जो एस इनहिबिटर है वो ड्रग्स लाइक कैप्टोप्रिल, रैमिप्रिल, वो इन ब्रेडिकाइनिन्स को एक्यूमुलेट होने देता है आसपास इन सेंसिटिव नर्व एंडिंग्स के, जिसकी वजह से वहाँ पर कफ प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है. अब इसकी कुछ अल्टरनेटिव्स हैं लाइक ARBs, विच इज़ एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स, लाइक टेलमिसार्टन एंड लोसार्टन. उसके अलावा कफ अगर सिर्फ एज़मा की वजह से है, इन एब्सेंस ऑफ एनी सॉर्ट ऑफ वीजिंग, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, चेस्ट टाइटनेस, दैट इज़ नोन एज कफ वेरिएंट एज़मा. अब कुछ ऐसी डिजीज़ भी हो सकती हैं जो कि कफ प्रोड्यूस कर सकती हैं, जो कि मिस्ड आउट हो सकती हैं इन चेस्ट एक्सरे, जैसे ट्यूमर्स हैं, अर्ली इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ है, ब्रोंकिएक्टेसिस हो गया, एंड एटिपिकल माइकोबैक्टीरियल ट्यूबरकुलोसिस. अब हम बात करते हैं ट्रीटमेंट की. तो एज़ वी नो कि कफ एक सिम्टम है, तो उसी के बेसिस पे इसका ट्रीटमेंट भी होता है. तो एम्पायरिक ट्रीटमेंट जो होता है क्रॉनिक इडियोपैथिक कफ का, वो स्टार्ट किया जाता है विद इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, इनहेल्ड एंटीकोलिनर्जिक्स, ब्रोंकोडायलेटर्स दिए जाते हैं टू रिमूव कंजेशन, एंड एंटीबायोटिक्स की भी ज़रूरत पड़ती है एज इन मैक्रोलाइड्स. उसके अलावा कुछ पोटेंट नार्कोटिक कफ सप्रेसेंट्स भी यूज़ किए जाते हैं, जैसे कोडीन, हाइड्रोकोडोन, जो कि कफ सेंटर पे काम करते हैं ब्रेन स्टेम के. बट ये एफिशिएंटली काम तो करते हैं, लेकिन इनके साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत ख़तरनाक हैं. जैसे ये ड्राउजीनेस फील करवाते हैं और कॉन्स्टिपेशन कॉज करवाते हैं. उसके अलावा ये एडिक्टिव पोटेंशियल भी रखते हैं. आमतौर पे ड्रग एब्यूज़र्स इनको एज ए एब्यूजिव ड्रग इस्तेमाल करते हैं, तो डॉक्टर्स मूव कर जाते हैं किसी और अल्टरनेटिव पे, लाइक डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन, बेंजोनेटेट. उसके अलावा कुछ स्टडीज़ में शो हुआ है कि गाबापेंटिन, प्रीगाबालिन एंड एमिट्रिप्टिलिन भी यूज़फुल होता है. अप्रोचेज़ ये बताई जाती हैं कि इस तरह के ड्रग्स इस्तेमाल या फिर रिसर्च होनी चाहिए कि जो न्यूरोकाइनिन रिसेप्टर एंटागोनिस्टिक हो, TRPV1 चैनल एंटागोनिस्टिक हो, कोई नोवल ओपियोइड हो जो कि एडिक्टिव ना हो, या फिर ओपियोइड लाइक रिसेप्टर एंटागोनिस्ट होने चाहिए. थैंक यू. थैंक्स वेरी मच.